क्या आपको खांसी है? क्या ये खांसी आपकी टीबी हो सकती है? टीबी के क्या-क्या अलामात हैं? आइए मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको खांसी 2 हफ्ते से ज़्यादा है, आपको उसके साथ बुखार आ रहा है, जो शाम को स्पेशली आता है, आपका वज़न कम हो रहा है और भूख कम लग रही है, तो आपको टीबी की अलामात है। अगर ये अलामात नहीं है और फिर भी आपको 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी रह रही है, तो आप किसी अच्छे पल्मोनोलॉजिस्ट जैसे स्पेशलिस्ट को दिखा दें और इसकी प्रॉपर्ली ट्रीटमेंट करवा लें। शुक्रिया।